नमस्कार। यूँ तो साधारण तौर से हिचकी कभी भी चलने लगती है और अपने आप बंद भी हो जाती है। पर परेशानी तब होती है जब हिचकी चलना बंद ही न हो। साधारण हिचकी एक गिलास पानी पीने से, थोड़ी देर सांस अंदर रोकने से या किसी विशेष काम में ध्यान लगा देने से बंद हो जाती है। पर जब यह जटिल रोग के रूप में चलना शुरू हो जाती है, तब साधारण उपायों से बंद नहीं होती। हिचकी बंद करने वाले दो घरेलू उपाय कुछ इस प्रकार हैं। पहला, पीसी काली मिर्च और पीसी मिश्री आधा आधा चम्मच मात्रा में मिलाकर पानी के साथ फाँकने से हिचकी चलना बंद हो जाती है। अगर बंद ना हो तो 3 घंटे बाद एक बार और ले लें। फिर भी अगर बंद ना हो तो यह दूसरा प्रयोग करें। कुटकी का चूर्ण और असली सोना गेरू आधा आधा चम्मच मात्रा में मिलाकर पानी के साथ फाँक लें। 3-3 घंटे से 2-3 खुराक ले लें। इन प्रयोगों में से किसी भी एक का प्रयोग करने से हिचकी चलना निश्चित बंद हो जाती है।